So hello guys, welcome to my channel. So guys, it is my first vlog. तो guys आज हम जाने वाले हैं पप्पी लेने. तो guys आज का vlog कुछ खास होने वाला है. So guys सेकंड vlog में आपको दिखाएंगे अपने पप्पी. एंड अभी हम लेने जा रहे हैं. तो क्योंकि गाइस यार क्योंकि हमने ना अमेज़न से मंगवा लिया था. फ्लिपकार्ट से तो हुआ नहीं कुछ भी. तो अमेज़न डाला हमने फ़ोन में एंड फिर हमने उसको ऑर्डर किया. तो अभी वो आने वाला है. तो गाइस अभी हम देखेंगे कैसा है. तो गाइस यार वंशी लेने जाएगा. मेरा भाई वो चढ़ रहा है, देखो ऊपर जा रहा है. वो अभी आएगा नीचे. तो फिर हम चलते हैं बाद में. तो भी गाइस ये लेके आएगा. गाइस मैं ले जाऊंगा. अरे इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करना क्योंकि मेरे भाई कहते हैं. और सुनो गाइस सुनो इसको 500 तक पहुँचाऊंगा लाइक को. गाइस अगर कुछ आया तो हम आपकी और चीज़ें को पूरी करेंगे. क्या करेंगे? पूरी कर देंगे. सो गाइस तो फिर अभी हम चलते हैं अपना पप्पी लेने के लिए. एंड फिर हम पप्पी लाने जाएंगे. तो गाइस यार बहुत देर हो गई, अभी तक पप्पी आया नहीं है. हम पूरे 15-20 मिनट हो चुके हैं. पता नहीं अब कब आएगा. देखते हैं, थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं. तो गाइस यार किसी ने गुंडा बताया, अभी हम देख के आता है. तो ये रवंशु ये रखना पप्पी. मेरा सोच रहा है गंदा होगा और इसे चुपचाप नहीं भाई. इन्होंने इसे सैनिटाइजर बहुत कुछ करके हमें हमारे हाथ में पकड़वाया है. तो गाइस अभी हम आपको इसको व्यू दिखाते हैं. गाइस यार वंशी जेराटो भाई ये देखिएगा अपना पप्पी. गाइस पप्पी क्यूट है. आप लोगों को मजा आया होगा इसको देख के. ये देखो कैसे खड़ा हुआ है. गाइस अभी पिछाने का नहीं हमें क्योंकि गाइस आपको तो पता ही है बच्चे इतनी जल्दी नहीं पिछान पाते हैं. और ये देखो गाइस अपनी शक्ल दिखा रहा है. शक्ल दिखाओ रे. इसका नाम अभी हम सोचते हैं क्या रखें. आपको 3 नेम्स बता देता हूँ मैं, आप कमेंट में बताना. सबसे पहला है हमारा, सबसे पहला मैं बता देता हूँ आपको. सबसे पहला है मैक्स एंड फिर है जैकी एंड फिर है रैम्बो. तो गाइस आपको बताना है हम क्या रखें, कमेंट में ज़रूर बताएं. तो गाइस इस ब्लॉग को अभी यहीं पे एंड करते हैं एंड आपको नेम बता ही देना है. तो फिर गाइस अभी हम कहीं जा रहे हैं, वहाँ पर हम आपके लिए व्लॉग स्टार्ट करते हैं. हाँ गाइस अभी हम आधे घंटे बाद हम कहीं पे जाने वाले हैं. उस समय भी हम व्लॉग स्टार्ट करेंगे. तो उससे पहले इसके साथ खेलना चालू करते हैं. गाइस ये मेरे कान चबा रहा है.